दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हवाई बिना लाइट मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका बैक कवर खोल ले। दोस्तों अगर आप इसको पहली दफ़ा खोल रहे हो तो ये थोड़ा सा सख्त होगा, तो आप इसको गर्म कर दे क्योंकि इसके नीचे डबल टेप लगा होता है। तो इससे ये सख्त होता है, तो इसको गर्म करके ये आसानी से निकल जाएगा। मैंने इसको कई दफ़ा खोला, इस वजह से ये जल्दी निकल गया है। उसके बाद आप नीचे ये जो पेच है ये खोल ले और इन पेचों को एक जगह पर रखते और इसमें ध्यान रखें कि जो पेच आपने जहाँ से निकाला था वहीं पर वही पेच लगाना है, क्योंकि इसमें अक्सर छोटे बड़े पेच होते हैं। अगर आप छोटे पेच की जगह बड़े लगाओगे तो ये मसला पैदा करेगा। पेच निकालने के बाद इसको ये कवर जो है ये निकाल दे। इसी में आपका लाउड स्पीकर होता है, ये लाउड स्पीकर ड्रम जैसा होता है। तो आपने इसको दूसरा लेके इसमें लगा देना है। इसको सही तरह बिठा दे। पहले ये कोना लगा के फिर ये दूसरा लगा दे तो ये फिट हो जाएगा। इसके बाद आपने इस पर दोबारा वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इसे निकाले थे। दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये आपके नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो आपने वही पेच लगाने हैं। अगर आप छोटे पेच लगाओगे तो फिर फिट नहीं होंगे। तो दोस्तों पेच लगाने में बहुत एहतियात करें। दोस्तों अक्सर इसमें ये मसला आता है कि ये काम करना छोड़ जाता है लाउड स्पीकर, या इसकी आवाज़ पट जाती है, तो इस वजह से आपने इसको तब्दील करना पड़ता है। अभी इस पर बैक कवर रख कर इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो इसके क्लिप नीचे खुद ब खुद बैठ जाएंगे। ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत